तो इंजन का साउंड चेक करवाता हूँ। तो गाड़ी को करते हैं स्टे ऑन। तो आपने आवाज तो सुन ली इसमें कितनी ज्यादा आ रही है कि ये आवाज बंद कैसे होती है। इसको मैं फटाफट खोलता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। बाकी जो इसमें आवाज थी दोस्तों वो थी इस बोल्ट की। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल लूज हो चुका है। तो ये आवाज जो आती है ये आती है इसकी स्टेप की आती है, कट कट। तो अभी क्या करते हैं ये बोल्ट नया डाल देते हैं और इसका लॉक नया लगा देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये है बूटी 27 नंबर की, इससे टाइट होता है। ये लगाते हैं इसमें थर्ड लॉक। ये दोबारा हमारा बोल्ट जो है ये लूज नहीं होगा। गाड़ी हो चुकी है कंप्लीट और अभी सुनाते हैं आपको इंजन का साउंड काम होने के बाद। ऐसे स्टार्ट करते हैं। क्लाइंट थे जिनकी गाड़ी थी, ये कह रहे थे किसी और को दिखाया होगा, वो कह रहा पूरा इंजन खोलना पड़ेगा। तो दोस्तों आपको इंजन खुलवाने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपकी गाड़ी में सेम ऐसी आवाज आती है तो आपको एक बार नट जरूर चेक करवाना, उसके बाद कोई और नॉइस आती है तो फिर आप चेक कराना इंजन का काम। बाकी देखते हैं पूरी हो चुकी है कंप्लीट। मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक